राम राम सभी भाइयों को। आज का मेरा 86 ब्लॉग है और आज अपने निकाली है गाड़ी जिसकी करवानी थी अपन को सर्विस। फिर हम सर्विस करवा के हम आ चुके हैं अपने घर के लिए। घर पे आने के बाद फिर हम किलागेट जाते हैं कुछ मिठाई विठाई लेने के लिए। किलागेट में पहुंच चुके हैं। फिर मिठाई लेके हम जा रहे हैं घर के लिए। फिर गाड़ी उठा के फिर मैं जा रहा हूँ अपनी दीदी की शादी में। फिर सबसे पहले हमने डलवाई थी अपनी पेट्रोल डलवाने के बाद फिर हम पहुँच गए अपनी शादी में। सबसे पहले उनकी बारात। फिर हम जलाने लगे पटाखे हैं। फिर स्काई शॉट वगैरह हमने जलाने लगे हैं। हमने लड़ियाँ वड़ियाँ भी जलाई थी। लड़ी जलाने के बाद फिर हम आ गए हैं स्काई शॉट जलाने के लिए। फिर हमने इसको जला लिया है। फिर वो वहाँ पड़ चुका है। फिर हम आ गए अपनी बारात में। बारात में थोड़े ज्वाइन करने के बाद फिर हमने किया डांस वांस। फिर हम आ गए अपनी स्टेज में। फिर इनकी वरमाला भी हो चुकी है पर हमने वरमाला का वीडियो मिस कर दिया है। मिस करने के बाद फिर हम आ गए अपनी रोटी वोटी खाने के लिए। फिर हमारे भाई ने खा ली है। इसी ब्लॉग को एंड करते हैं। बोलिए।